चेंज करेंगे। टायर ना एकदम खत्म, सेम कैटेगरी का टायर ले रहे हैं हम लोग। टायर चेंज करने का भाई प्रोसेस चालू कर दिया हुआ है कि बंदों का टायर आज हो जाएगा। तो भैया आप लोग टायर में जो वारंटी देते हो वो किस चीज़ की वारंटी रहती है? मतलब अगर फूट गया टायर या फिर और कुछ तो उसकी वारंटी रहती है ना? टायर फूट गया ऐसे, जैसे इसमें क्रैक आ गया बीच में टायर का, वो सबका ना, जैसे क्रैक है जो बीच में आया हुआ, अगर ऐसा रहा तो आप वारंटी देते हो इसकी? हाँ, ओके। क्या बोल रहे कि ब्रेक शू गाड़ी का दिया है भाई, ये ऐसी केवाईडी उठाया है। टायर है भाई, नया वाला यही टायर है, देखते हैं। भैया बोल रहे जो एयर का वॉल है टायर में जो लगा है वो भी चेंज करना पड़ेगा, वो भी इनको बोल दिया भाई चेंज कर दो आप। ये दोनों टायर बाजू में लगाओ, देखो कितना कितना ग्रिप बचा है। खत्म हो गया है, अच्छा भैया जो रिंग में ये चीज़ लगी रहती है, ये किस चीज़ के लिए है? किस चीज़ का है? एक डाला हुआ बैलेंसिंग का। ओके, तो कंपनी ही देती है। अगर वो नहीं रहे गाड़ी में तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा, ये गाड़ी मिलता है ना। हाँ, जब मिलता है ओके, और इस पे मार के ये कर देते हैं तो साइड से जो लीक होता है ना। हाँ, कभी कभी ये सब इशू आने लगता है ना साइड से। वो नहीं होता। अच्छा, ये जो वारंटी मुझे टायर की मिलेगी, ये मैं किसी भी MRF स्टोर पे जाके कर सकता हूँ या आपके इधर ही आना पड़ेगा? कहीं पे भी MRF में जाके करवा सकता हूँ ना? ये एरिया में है तो इधर भी करवा सकते हैं। हमारा डीलरशिप। हाँ, MRF का ना, टायर में नंबर रहता है। ओके, बिल में ये रखते हैं। आप हमारे पास मान लीजिए। ओके, अच्छा, ये जो नंबर टायर के अंदर रहेगा लिखे रहोगे? ओके, तो ये नंबर बिल पे भी रहेगा। हाँ, मेरे को डिफरेंस बता रहे थे भैया, नाइलॉन में और रेडियल में फ़र्क क्या है? फर्क थोड़ा है, ये रेडियल टायर अच्छा रहता है, थोड़ा हार्ड टायर रहता है, और नाइलॉन मतलब सादा रहता है। ओके, मतलब ये क्वालिटी का फर्क है। ओके, देखते बाकी, और हम खुद भी रिसर्च करेंगे कि क्या डिफरेंस रहता है दोनों टायर्स में। अभी भैया फिटिंग कर रहे हैं, साफ करवा ले रहे हैं, ऊपर भी लगा रहे हैं। अच्छा भाई,
ज़्यादा कचरा है। आपका नाम क्या है भैया? मोहम्मद फैज अकरम, बढ़िया नाम है भाई। रोजे से हो? रोजा हो आज? RLB सेंसर का वायर निकला हुआ था, वो भी अभी इधर ही फिटिंग करवा लेंगे भैया से। मतलब ये जो इसकी पैकिंग में रहता है ना, तो वो पैकिंग में से निकल के बाहर आ जाता है, तो भी पैकिंग में डलवा देंगे उसके वापस से। बाकी मारते ही रहो। अच्छा, पंप कर रहे। तो क्या होता है, प्रेशर निकल जाता है। फैज भैया ने सेट कर दिया। थैंक यू फैज भाई, ये मेरा काम हो गया एक और।